बचेंगे भी नहीं और तुमसे हमदर्द भी बनेंगे। आप भी जान रहे हैं कि मैं डॉक्टर साहब को बुरा लगती हूँ, लेकिन जहाँ पे वो गलत है कि बच्चों के जाने पे उसने ऐसा किया कि तुमने मौसी करके की क्या है, इसलिए इसमें आप देख सकती है रामदेव का होता तो मानते और कहीं फिर भी तुम गलत इसलिए नहीं हो कि तुमको पैसा मिल रहा है, तुम खुश तुम किसी एंगल से कहीं से भी गलत। सही बात है जहाँ पे पैसा दे